Hello students, welcome back. Today we'll discuss the last chapter from the unit 5, or rather say unit number 10 of the overall syllabus, as we are preparing or zeroing down for term 2 examination. This chapter holds importance for 4 to 5 marks question, and you can allocate a time of 10 minutes for writing answers to this question. We'll be discussing the focus areas from where questions will be asked. Students, aap log video ke description mein drive ka link hoga, wahan click karke jo bhi material ya questions hai use le sakte hain. That will be useful for you. Tomorrow I shall be putting first demo question, first mock question paper, right? And day after tomorrow, second mock question paper. That will be very much helpful. And one more additional video for all of you. 10 slide covering some very important topic that are most important in wake of the examination. So dekhna mat bhuliyega. You can share and like the video if you wish. Let's begin. Let's start our journey. Biodiversity. As far as the word biodiversity is concerned, basically it describes the combined diversity in the biological organization, the variation in the forms and feature of organism around us that gives diversity, and diversity when counted all through, that's called as biological diversity. This term was popularized by Sir Edward Wilson, a sociobiologist. So what are the different types of biodiversity that we need to know? क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है. आपको एग्जाम्पल दे दिया जाता है और फिर ये पूछा जाता है ये किस तरह का बायोडाइवर्सिटी है, राइट? तो बायोडाइवर्सिटी को हम तीन लेवल पे समझ सकते हैं. जेनेटिक डाइवर्सिटी, व्हाट इज दैट? आप यहाँ पहले एग्जाम्पल से ले लीजिए. मैंगो, मैंगो एक ही स्पीसीज है लेकिन उसकी बहुत सारी वराइटीज है. राइस एक स्पीसीज लेकिन बहुत सारे डिफरेंट वराइटीज. वैसे ही एक पौधा है रोल्फिया वोमिटोरिया जो हिमालय में उगाया जाता है, उससे एक केमिकल मिलता है हमें रेसरपीन विच इज यूज्ड इन मेडिसिन इंडस्ट्री. सो बहुत सारे अलग अलग पौधे हैं, स्पीसीज एक है लेकिन उनके डिफरेंट टाइप्स है जिसमें कंसंट्रेशन ऑफ दिस ड्रग वेरीज. सो ऐसे एग्जांपल्स अगर ले तो ये क्या बताता है? सिंगल स्पीसीज शोइंग हाई डाइवर्सिटी एट द जेनेटिक लेवल, दिस इज कॉल्ड एज जेनेटिक डाइवर्सिटी, राइट? सो जेनेटिक डाइवर्सिटी से याद रखिएगा Rolfia vomitoria, mango and rice. Next है species diversity. जब बात species की करेंगे, let's talk about species of amphibian. अब amphibian की बात करें तो वहां पे newts भी आएंगे, salamanders भी आएंगे, frogs आएंगे, toads आएंगे, different types. So there are different species, but किन की species है? amphibian की. We can talk about the species of birds, we can talk about the species of animals, mammals. So, species diversity talks about diversity at species level. As for example, Western Ghat has greater amphibian species diversity than Eastern Ghat. क्या मतलब? Western Ghat में amphibian की species बहुत सारी हैं, ठीक है? And the third one, ecological diversity. या सबसे बड़ा आप ले लीजिए diversity at ecological level, at ecosystem level. जैसे आप इंडिया की बात कर लीजिए, यहाँ पे आपको कई सारे डिफरेंट इकोसिस्टम्स आसानी से देखने को मिल जाएंगे. डेजर्ट, रेन फॉरेस्ट, मैंग्रोव्स, कोरल रीफ्स, वेटलैंड, एस्चुरीज, यू नो, सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स. तो यहाँ आप देखिए एक कंट्री से अगर मान लीजिए नॉर्वे से कंपेयर करें तो इंडिया विल हैव ग्रेटर इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी. याद कर लीजिए जेनेटिक डाइवर्सिटी, स्पीसीज डाइवर्सिटी एंड इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी. वन क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड फ्रॉम दिस एरिया. मे बी एग्जाम्पल दे सकते हैं और फिर वहां से पूछ सकते हैं बताइए कौन से टाइप का बायोडाइवर्सिटी है, राइट? दिस इज व्हाट वी हैव गॉट. अब बताइए मैंगो वाले कौन से बायोडाइवर्सिटी आएगी? यस, यू आर करेक्ट, इट इज जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी. सेम विद द राइस. नाउ वी टॉक अबाउट द ओवरऑल बायोडाइवर्सिटी. IUCN के 2004 के डेटा के हिसाब से, IUCN इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर एंड natural resources, the animal species is more than 1.5 million, hai na? Lekin Robert May, Robert May kehte hain ki the
diversity is about 7 million, right? और उनमें से 70% जो है animals वो insect हैं, और plants में आप देखेंगे bryophytes, gymnosperm, angiosperms ये 22% है। ये graph भी कई बार पूछा जाता है, अगर आप यहाँ देखें invertebrates में you will have insect, maximum insect, vertebrates में fishes सबसे ज्यादा पाई जाएंगी, then birds, reptile, then mammal, then amphibia, और plant के केस में fungi, angiosperm इनकी diversity सबसे ज्यादा है, followed by algae, mosses, fern and lichens। भारत की बात हम क्यों कर रहे हैं, राइट? क्योंकि इंडिया बहुत ज्यादा बायोडायवर्सिटी को अपने अंदर समाये हुए है। भारत में 3 मेजर बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स आपको देखने को मिलेंगे, ये देखिए सदर्न एंड वेस्टर्न घाट, दिस वन द हिमालयन रीजन एंड द नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया। इंडिया की बात करें इट इज ओनली 2.4% ऑफ द वर्ल्ड लैंड, लेकिन 8.1% ऑफ द ग्लोबल डायवर्सिटी इज फाउंड इन इंडिया। तो भारत बहुत ज्यादा बायोडायवर्सिटी रिच कंट्री है एंड इट इज वन ऑफ द 12 मेगा बायोडायवर्सिटी कंट्रीज इन द वर्ल्ड, राइट? द डेटा इज बिट अपडेटेड बट वी आर फॉलोइंग व्हाट एनसीईआरटी सेज, नियरली 45,000 स्पीसीज ऑफ प्लांट एंड अराउंड 90,000 स्पीसीज ऑफ एनिमल्स हैव बीन रिकॉर्डेड फ्रॉम इंडिया। एंड रॉबर्ट मे की बात करें, रॉबर्ट मे ने कहा था 7 मिलियन, तो सिर्फ 22% ही रिकॉर्डेड है, और उनमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म को तो उन्होंने काउंट भी नहीं किया था। Now let us see patterns of biodiversity. Biodiversity आपको देखने को तो मिलेगा पूरे अर्थ पे, लेकिन कैसे वो चेंज होता है? So it changes with latitudinal gradient. अगर आप ग्लोब की बात करें, right? तो latitude equator, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, Arctic Circle, Antarctic Circle, North Pole and South Pole. अगर आप equator से move करते हैं latitude towards pole, then what do you find? Species diversity decrease होगी। क्यों डिक्रीज होगी? सिंपल सा रीजन, एज यू मूव अवे फ्रॉम द इक्वेटर द टेम्परेचर ऑल्सो डिक्रीजेस, राइट? द अमाउंट ऑफ लाइट इंटेंसिटी दैट ऑल्सो डिक्रीजेस एंड सो डू द रेनफॉल, राइट? सो जनरल रूल है कि एज वी मूव अवे फ्रॉम इक्वेटर टुवर्ड्स पोल द जनरल स्पीसीज डाइवर्सिटी डिक्रीजेस। अब यहां देखिए लार्ज ट्रॉपिकल अमेजोनियन रेन फॉरेस्ट इन साउथ अमेरिका, उसे सबसे बड़ा बायोडाइवर्सिटी रीजन कहा जाता है, लेकिन आज वहां भी बहुत ज्यादा बायोडायवर्सिटी को लॉस हो रहा है। क्यों हो रहा है, इसकी बात हम थोड़ी सी करेंगे आगे। सो क्यों कहते हैं इसको? बिकॉज अमेजन रेन फॉरेस्ट में अराउंड 40,000 स्पीसीज ऑफ प्लांट, 3,000 स्पीसीज ऑफ फिशेस, 1,300 स्पीसीज ऑफ बर्ड्स, 427 मैमल्स एंड इक्वल नंबर ऑफ एम्फीबियन, 378 रेप्टाइल्स एंड मोर देन 1,25,000 इनवर्टिब्रेट्स आपको वहीं मिल जाएंगे, राइट? एक और साइंटिस्ट जिनके बारे में हम बात करेंगे, वी हैव बीन टॉकिंग अबाउट लॉट ऑफ साइंटिस्ट, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट, ये जर्मन नेचुरलिस्ट और ज्योग्राफर थे। इन्होंने कहा कि एक रीजन में जैसे जैसे आप एक्सप्लोर्ड एरिया बढ़ाएंगे, जैसे जैसे आप एरिया आगे ढूंढते जाएंगे, वैसे वैसे बायोडाइवर्सिटी स्पीसीज रिचनेस बढ़ता चला जाएगा, लेकिन अप टू अ सर्टेन लिमिट। और इन्होंने एक इक्वेशन दिया, लॉग एस इज इक्वल टू लॉग सी प्लस जेड लॉग ए। ये इक्वेशन था एस इज इक्वल टू सी ए टू द पावर जेड, जहां एस, यहां देखिए ये स्पीसीज रिचनेस है, ठीक है? इस लाइन के स्लोप को, स्लोप इज गिवन बाय द टैन थीटा, ठीक है? या रिग्रेशन कोएफिशिएंट से आपको ये मिल जाएगा, दैट इज कॉल्ड एज द स्लोप लाइन, एंड सी इज द वाई इंटरसेप्ट, दिस इज योर वाई इंटरसेप्ट, दिस इज योर एक्स इंटरसेप्ट, राइट? सो अगर इसमें लॉग आप लगाएंगे, इफ यू टेक लॉग हियर आउट, log s is equal to log c into log a to the power z, or further simplify karenge to equation comes to be log s is equal to log c plus z log a following basic rules of logarithms. So ye bahut important graph hai, ise banana sikhiye, species richness versus area, aur jaise jaise explored area badhta hai waise waise species richness badhti, but up to a certain level, that's why it is dipping, becoming कॉन्स्टेंट। जैसे यहां देखिए, यहां पे इट इज बिकमिंग कॉन्स्टेंट। और स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप में थोड़ा सा और देखिए कि जनरली स्मॉल रीजन के लिए जो जेड वैल्यू होगा, राइट, इसका रेंज होगा 0.1 to 0.2, राइट? लेकिन लार्ज कॉन्टिनेंट्स की बात करें, बड़े एरियाज की बात करें, तो जेड वैल्यूज बढ़ के 0.6 to 1.2 है, राइट? यानी
you can take the slope like this, right? Tropical forest mein frugivorous fruit eating birds and mammals, unka z value 1.15 hai. Yani jitna steeper ye slope hoga, jitna steeper hoga, utna jyada species richness hoga. Simple si baat hai. Dekhiye, kam area mein jyada species. Aur yahi pe agar hum plot kare yahan pe, to same species richness यहाँ इस वाले लाइन पर देखें, तो इसके लिए आपको ज्यादा एरिया ढूंढना पड़ता है, ज्यादा एरिया एक्सप्लोर करना पड़ता है. सो स्टीपर, सिंपल कॉन्सेप्ट, स्टीपर द जेड लाइन, मोर इज द स्पीसीज रिचनेस. वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम द क्वेश्चंस पर्सपेक्टिव. नाउ बायोडायवर्सिटी को नुकसान हम पहुंचा रहे हैं, उससे क्या होगा, इसे समझाने के लिए पॉल एलरिच नामक साइंटिस्ट ने एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट दिया यूजिंग एन एनालॉजी, एक एग्जाम्पल लेके, और उसे कहा रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस. क्या मतलब, उन्होंने कहा कि एयरप्लेन को अगर आप इकोसिस्टम मान ले और दे आर उसके डिफरेंट पार्ट्स डिफरेंट स्पीसीज से जुड़े हुए हैं, सो स्पीसीज आर टेकन एज रिवेट्स. अगर पैसेंजर आए और जाते वक्त अपने साथ एक रिवेट निकाल कर ले जाए, पॉपिंग अप अ रिवेट, देन व्हाट विल हैपन, शुरू में तो ज्यादा पता नहीं चलेगा लेकिन धीरे धीरे प्लेन कमजोर हो जाएगी. और यदि उसके पंखी वाले रिवेट्स, द रिवेट्स आर फाउंड एट द विंग्स ऑफ द प्लेन, इफ दे आर टेकन ऑफ, देन व्हाट कैन हैपन, plane will become dangerously weak over a period of time, right? So that needs to be checked. So ye ek bahut achhi analogy hai, right? And isi ka ek udaharan dekhne ko milta hai ki human greed ne kya kiya hai, right? Biological wealth of planet has been declining. Kyun? Human activities ke karan. Human, for the sake of its greed, hunting, other activities, right? ट्रॉपिकल पैसिफिक आइलैंड्स में भी ह्यूमन का इंटरवेंशन बहुत बढ़ गया है, राइट? और इसके कारण तकरीबन 2000 स्पीसीज ऑफ बर्ड्स एक्सटिंक्ट हो चुके हैं. IUCN एक खास बुक निकालती है जिसके कहते हैं रेड लिस्ट या रेड डेटा बुक, उसमें तकरीबन 784 स्पीसीज को एक्सटिंक्ट बताया गया है पिछले 500 सालों में. 500 सालों में सिर्फ हमने तकरीबन 1000 के करीब स्पीसीज को खो दिए हैं, और उनमें कुछ जीवित एग्जाम्पल्स हैं जो डोडो जो मॉरिशस में पाए जाते थे, क्वागा अफ्रीका में पाया जाने वाला, थैलेसिन ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला, स्टेलर सीका और रशिया में पाया जाने वाला, और स्पीसीज ऑफ थ्री स्पीसीज ऑफ टाइगर, बाली, जवान एंड कैस्पियन, ये सब विलुप्त हो चुके हैं. नाउ ओनली इट कैन बी सीन इन द फोटोग्राफ. तो ये है ह्यूमन के इंटरवेंशन का नतीजा. और अगर बात करें पिछले 20 सालों में, देन व्हाट हैज हैपेंड, मोर देन 27 species have been disappeared, right? So we know that these extinctions are not random, hai na? Ab kuch species jyada vulnerable hain, jaise amphibians, right? So almost puri duniya mein 15,500 species are facing threat of extinction. Takriban 12% of all bird species, 23% of mammal species, 32% of amphibian species, and 31% of all gymnosperm species are at the verge of extinction, right? So, yadi biodiversity mein loss ho, loss of biodiversity, to isse kya fark padega? Bahut fark padega. Number one, this is another question that you can focus. Impact. Decline in the plant production, lowered resistance to environmental perturbation like drought, increased vulnerability to certain ecosystem such as plant productivity, water use, pest and disease cycle. ये बहुत फर्क पड़ेगा. और एक और चीज आप एलिजाबेथ कोलबर्ट की किताब पढ़ सकते हैं, सिक्स्थ एक्सटिंक्शन. पूरी दुनिया में 5 बार एक्सटिंक्शन हो चुका, मास एक्सटिंक्शन, राइट? बट ये सिक्स्थ एक्सटिंक्शन की बात हम क्यों कर रहे हैं? बिकॉज द एंथ्रोपोसीन, जो ह्यूमन रिलेटेड एक्टिविटीज है, एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज, राइट? इसको हम लोग सिक्स्थ एक्सटिंक्शन को एक और नाम देते हैं, एंथ्रोपोसीन. It is ongoing and humans are to blame because jo rate of extinction wo bahut fast hai, 100 se 1000 time adhik fast hai. Kyun? Human activities ke karan. Jahan nahi basna hai wahan bhi bas rahe hain. Recently aapne suna hoga Australia mein great fire ki baat suni hogi, jungle fire. Ye global warming ki wajah se hua aur takriban half of the biodiversity of that continent is lost. So let us look at what are the major reasons for loss of biodiversity. राइट, लॉस ऑफ बायोडायवर्सिटी के लॉस के लिए चार इंपॉर्टेंट कॉज को रिस्पॉन्सिबल ठहराते हैं, जिन्हें हम लोग इविल क्वार्टेट कहते हैं. यू नीड टू नो द नेम. आपसे पूछा जाता है इविल क्वार्टेट क्या है, द
These are the four major causes of loss of biodiversity, है ना, जिन्हें हम कहते हैं evil quartet. और ये है habitat loss and fragmentation, over exploitation, alien species invasion and co-extinction. आइए चारों को एक एक करके देखते हैं. Habitat loss and fragmentation, ये देखिए, this is the region, tropical rainforest, right? Once it covered around 14% of earth surface, लेकिन अब सिर्फ 6% है. यानी ह्यूमन ने कल्टीवेशन के लिए और बाकी नीड को पूरा करने के लिए उन जंगल्स को काटना शुरू कर दिया. अमेजन रेन फॉरेस्ट, जिसे लंग्स ऑफ द प्लैनेट कहा जाता था, राइट, इट हैज बीन क्लियर्ड फॉर कल्टीवेशन ऑफ सोयाबीन, कन्वर्जन ऑफ ग्रासलैंड फॉर रेजिंग बीफ कैटल, यानी बीफ कैटल को पालने के लिए ग्रासलैंड बना दिया गया, सोयाबीन कल्टीवेशन के लिए इस्तेमाल किया गया. सो व्हाट इज हैपनिंग नाउ, बहुत ज्यादा डिग्रेडेशन होने के कारण जो बड़े बड़े हैबिटेट्स थे, बहुत ऑर्गेनिज्म को बड़े हैबिटेट में रहने की आदत हो गई है, वहां वो उनका हैबिटेट जब छोटा पड़ने लगा, दे स्टार्टेड माइग्रेटिंग, और धीरे धीरे इस माइग्रेशन की वजह से उन्हें कुछ एबनॉर्मल कंडीशन फेस करने पड़े एंड दे आर एट द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन. एक और रीजन है, जब ये जंगल से माइग्रेट करेंगे, दे कम टू द ह्यूमन पॉपुलेशन एंड देयर द चांसेस ऑफ इंटरेक्शन विद ह्यूमन इंक्रीजेस एंड द रिजल्ट इज नोन टू ऑल ऑफ यू. ओवर एक्सप्लॉयटेशन, जो भी रिसोर्सेज हैं, हमारा नीड और ग्रीड के बीच में जो डिफरेंस है हम भूलते जा रहे हैं. तो ओवर एक्सप्लॉयटेशन ऑफ मेनी नेचुरल रिसोर्सेज, एग्जांपल ले लीजिए जैसे स्टेलर सी काऊ एंड पैसेंजर पिजन, पिछले 500 सालों में ओवर एक्सप्लॉयटेशन के कारण एक्सटिंक्ट हो गया है. मराइन फिश पॉपुलेशन, है ना, कैप्चर फिशिंग की जो प्रणाली है, हम समुद्र में जाते हैं और बड़े बड़े जहाजों से मछलियां कैप्चर करते हैं, उनका ब्रीडिंग रेट जितना नहीं उससे ज्यादा उनका कल्टिवेशन रेट है, राइट. सो व्हाट इज हैपनिंग, लॉट ऑफ स्पीसीज आर गेटिंग एंडेंजर्ड. तो ये ओवर एक्सप्लॉयटेशन से बहुत सारे प्लांट और एनिमल स्पीसीज एक्सटिंक्ट होने शुरू हो गई हैं. एलियन स्पीसीज इन्वेजन, इसको ध्यान से पढ़िए, यहां भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है. कोई एक एलियन स्पीसीज यदि एक दूसरे इकोसिस्टम में डाल दिया जाए, देन व्हाट विल इट डू, इट विल किल द नेचुरली ऑकरिंग ऑर्गेनिज्म. एक एग्जाम्पल है नाइल पर्च, ये नाइल पर्च का एग्जाम्पल है. उसे लेक विक्टोरिया में जब इंट्रोड्यूस किया गया, then what has happened, वहां पे छोटी छोटी मछलियां पाई जाती है जिनको हम लोग शिकलीट्स कहते हैं. शिकलीट्स, तकरीबन 200 स्पीसीज ऑफ शिकलीट्स को एक्सटिंक्ट कर दिया. अगर हम बात करें इन्वेजिव वीड्स की, तो गाजर घास या कैरेट ग्रास जैसे, जिसे पार्थेनियम कहते हैं, लैंटाना पुटुस और वाटर हाइसिंथ डाइकॉर्निया, इससे बहुत ज्यादा डैमेज हो रहा है ना. अफ्रीकन कैटफिश क्लैरियस गैरेपनियस, अगर उसे किसी तालाब में डाल दिया जाए, है ना, तो वो पूरा का पूरा सारे दूसरे फिशेस को खत्म कर देते हैं. सो इवन इन आवर रिवर दीज अफ्रीकन कैटफिश आर एंडेंजरिंग मेनी स्पीसीज ऑफ आर ओन इंडिजिनस फिशेस. सो दिस इज एलियन स्पीसीज इन्वेजन एंड द लास्ट को एक्सटिंक्शन. व्हेन अ स्पीसीज बिकम्स एक्सटिंक्ट, प्लांट और एनिमल जो उसके साथ एसोसिएटेड होते हैं इस तरीके से कि वो उसी पर निर्भर रहेंगे, वो भी एक्सटिंक्ट हो जाते हैं. जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक होस्ट फिश है, उसके ऊपर में बहुत सारे पैरासाइट हैं जो सिर्फ उसी होस्ट पे डिपेंड करेंगे. यानी पैरासाइट्स हैव अ स्पेसिफिक होस्ट, सो अगर पैरासाइट खत्म हो जाए, ऐसा होस्ट खत्म हो जाता है, तो साथ में पैरासाइट भी खत्म हो जाएंगे. यही बात पॉलिनेटर के कारण होगा. अगर प्लांट पॉलिनेटर म्यूचुअलिज्म जो शो कर रहे हैं, एक प्लांट अगर एक्सटिंक्ट हो जाएगा तो पॉलिनेटर भी एक्सटिंक्ट, या पॉलिनेटर एक्सटिंक्ट होगा तो प्लांट भी एक्सटिंक्ट हो जाएगा. बिकॉज एज अ रिजल्ट ऑफ पॉलिनेशन इट गेट्स व्हाट, इट गेट्स नेक्टर. तो ये इवल क्वार्टेट आपको समझना पड़ेगा. ये चारों इवल क्वार्टेट आप बहुत ध्यान से समझिए, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, ओवर एक्सप्लॉयटेशन, एलियन स्पीसीज इन्वेजन एंड को एक्सटिंक्शन. नाउ टाइप्स ऑफ एक्सटिंक्शन ऑफ स्पीसीज, ये नेचुरली हो सकता है, एनवायरमेंटल कंडीशन चेंज हो गया है. अब यहाँ पे एग्जाम्पल कई सारे स्पीसीज, कई सारे फिशेज और रेप्टाइल्स के मिलते हैं. मास एक्सटिंक्शन, डायनासोर की कहानी आज भी वैसे ही पड़ी हुई है. What happened to the earth? क्या कोई कॉमेट, कोई मेटेरॉइड हिट करना शुरू किया अर्थ को और दे गॉट एक्सटिंक्ट, या ह्यूमन एक्टिविटीज से, या एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन, हंटिंग वगैरह के कारण, तो ये हो सकते हैं. और जो स्पीसीज एक्सटिंक्शन के कगार पे हो, उनकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आपको देखने को मिलेंगे. उनकी बॉडी साइज एक्सट्रीमली बड़ी हो जाएगी, है ना, पॉपुलेशन साइज विल बिकम स्मॉल, रिप्रोडक्टिव रेट कम जाएगा, हायर ट्रॉफिक लेवल पे खाना खाएं. क्या मतलब, नॉन वेजिटेरियन डाइट थोड़ा सा हार्मफुल है, वेजिटेरियन डाइट लोअर ट्रॉफिक लेवल पे आपको ज्यादा न्यूट्रिशन मिलता है, राइट.
उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो लोकलाइज हो जाएगा. दीज ऑल आर द सिम्टम्स और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पर्टिकुलर स्पीसीज विच आर ससेप्टेबल टू एक्सटिंक्शन. अब सवाल आता है हम क्यों कंजर्व करें बायोडाइवर्सिटी को. इसके लिए कुछ आर्ग्यूमेंट्स हैं, राइट. नैरो यूटिलिटेरियन आर्ग्यूमेंट, ट्रायंगल के आप एक वर्टेक्स पे शुरू कीजिए. ब्रॉड एंड एथिकल आर्ग्यूमेंट. नैरो आर्ग्यूमेंट क्या कहता है कि फॉरेस्ट से या बायोडाइवर्सिटी से में बहुत फायदा है ना. तकरीबन 25% ऑफ ड्रग्स कम्स फ्रॉम द जंगल. देर आर लॉट ऑफ एनिमल्स विच सपोर्ट आवर लाइवलीहुड. तो इसलिए हमें सीधा फायदा हो रहा है, इसलिए हम उसे कंजर्व करें. लेकिन उससे बड़ा क्या है भाई, जो इनडायरेक्ट बेनिफिट्स हैं, जैसे प्रोडक्शन ऑफ द प्रोडक्शन बाय द प्लांट. अगर नेचर लाइट वाटर कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करके प्लांट प्रोड्यूस करते हैं, पॉलिनेशन, सॉइल फॉर्मेशन, इन सब के बारे में कोई नहीं सोचता है, राइट. इसे इकोसिस्टम सर्विसेज कहते हैं. और रॉबर्ट कॉन्स्टेंजा कहते हैं कि इकोसिस्टम सर्विसेज बहुत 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 ज्यादा अमाउंट में, अगर पैसों की बात करें तो 33 trillion US dollars के बराबर यह सर्विस होता है, विच इज वेरी मच एज कम्पेयर टू आवर ओवरऑल बजट. एथिकल आर्ग्यूमेंट, हमारी ये मोरल ड्यूटी है कि हम अपने अलावा बाकी ऑर्गेनिज्म का भी ध्यान रखें, बिकॉज ऑल आर क्रिएटेड बाय गॉड इन गुड स्पिरिट, राइट. एंड उन्हें हमें रखना चाहिए, छोड़ना चाहिए, ताकि आने वाले जनरेशन को भी उसका फायदा हो सके. सो थ्री आर्ग्यूमेंट्स, नैरो यूटिलिटेरियन, ब्रॉड यूटिलिटेरियन एंड एथिकल आर्ग्यूमेंट्स. अब बात आती है हाउ डू वी कंजर्व बायोडाइवर्सिटी, हम कैसे कंजर्व करें. कंजर्व करने के दो मेजर अप्रोचेस हैं. आप देखिए बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट को आपने देखा कि ऐसे जगह जहां पे बहुत ज्यादा बायोडाइवर्सिटी होती है उसे हॉटस्पॉट का नाम देते हैं. आजकल मोबाइल हॉटस्पॉट्स लोग ज्यादा समझते हैं, लेकिन बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट वो एरिया जहां पे बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है. तो हम दो अप्रोच अपनाते हैं, इन सीटू, यानी अगर किसी ऑर्गेनिज्म को उसके नेचुरल हैबिटेट में हम कंजर्व करें, जैसे टाइगर है, लायन है या बाकी एनिमल्स हैं, जंगल में जाकर उनसे कंजर्व करें, दैट इज इन सीटू, राइट. प्रोटेक्ट द होल इकोसिस्टम, राइट. सो हॉटस्पॉट बायोडाइवर्सिटी, वहां पे जो बहुत ज्यादा ह्यूमन एक्टिविटी हो रही है उसको रोका जाए. 34 हॉटस्पॉट्स में से भारत में 3 हॉटस्पॉट्स आपको पहले मैंने बताया, वेस्टर्न घाट श्रीलंका, इंडो बर्मा एंड हिमालय, इंडो बर्मा इंक्लूडिंग नॉर्थ ईस्ट, राइट. भारत में तकरीबन 14 बायोस्फीयर रिजर्व, 90 नेशनल पार्क और 448 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, द नंबर हैज इवन चेंज्ड. सैक्रेड ग्रुप्स, मेघालय में, छत्तीसगढ़ में आप देखिए कि जो पौधे हैं उनको भगवान मानते हैं और उसको सैक्रेड ग्रुप के रूप में बोलते हैं, एंड दे वर्शिप इट सो दैट दे डोंट कट द ट्रीज. एक्सीटू कंजर्वेशन, ये क्या है, थ्रेटेंड एनिमल एंड प्लांट्स, उनको उनके नेचुरल हैबिटेट में नहीं रखना है, वहां से निकाल कर ले आए और प्लेस इन अ स्पेशल सेटिंग जहां उनकी बेहतर देखभाल की जा सके, जैसे जूलॉजिकल पार्क, बोटानिकल गार्डन, वाइल्ड लाइफ सफारी. कई बार गैमेट्स को हम प्रिजर्व करते हैं, क्रायो प्रिजर्वेशन एट लो टेम्परेचर, है ना. कई बार सीड्स को प्रिजर्व करते हैं, पॉलन को प्रिजर्व करते हैं, पॉलन बैंक. तो ये सारा एक्सीटू कंजर्वेशन के एग्जाम्पल है, यानी प्रोटेक्शन अवे फ्रॉम द नेचुरल हैबिटेट. कुछ कन्वेंशन की बात कर लेते हैं जो कोशिश ह्यूमंस ने की है. अर्थ समिट रियो डी जनेरियो में 1952 में हुआ, 1992, इट कॉल्ड अपन ऑल द नेशन टू टेक अप्रोप्रिएट मेजर फॉर कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी एंड सस्टेनेबल यूटिलाइजेशन ऑफ बेनिफिट. फिर जोहानिसबर्ग समिट 2002, उसमें 190 कंट्रीज हैव प्लेस्ड देयर कमिटमेंट टू अचीव that we'll achieve the significant reduction in the biodiversity loss by 2010, but yet more work has to be done in 2022, right? And action has to be taken as global level, regional level and local level. इसीलिए कहते हैं think global, act local. एक और important topic जो आपके syllabus में है, but that is not being asked for quite some time, एक रामसर convention के बारे में पढ़ना है. रामसर ईरान का एक छोटा सा शहर है. वेटलैंड आर वेरी रिच इन बायोडाइवर्सिटी, तो उनके कंजर्वेशन से रिलेटेड यहाँ पे कन्वेंशन 1971 में किया गया और कहा गया कि जो वर्ल्ड वाइड लॉस ऑफ वेटलैंड है उसको रोका जाए. कैसे, बाय प्रॉपर मैनेजमेंट, सो दैट बायोडाइवर्सिटी लॉस कैन बी चेक्ड. उसके लिए पॉलिसी बनाने की जरूरत है. भारत में अगर रामसर साइट की देखें तो यस, रामसर साइट भारत में है और भारत ने इस ट्रीटी को साइन किया था 1 फरवरी 1982 एट द मोमेंट तकरीबन 49 रामसर साइट्स हैं भारत में.
सुंदरबन सबसे बड़ा रामसर साइट है नॉर्थ ईस्ट में, लोकतक है ना, अष्टमुड़ी इन तमिलनाडु, चिलका लेक इन उड़ीसा एंड केवलादेव नेशनल पार्क इन राजस्थान, ये पहले रामसर साइट थे भारत के, राइट। उत्तर प्रदेश में तकरीबन 10 वेटलैंड हैं, सो इट इज द स्टेट विथ मैक्सिमम रामसर साइट्स। और हिमाचल प्रदेश का रेणुका वेटलैंड ये सबसे छोटा वेटलैंड है, राइट। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द कंजर्वेशन। तो आई एम वेरी श्योर यू वुड हैव गॉट ओवरव्यू एंड द मेजर एरियाज। आई हैव बीन वेरी क्रिस्प, आई डिड नॉट इलैबोरेट टू मच बिकॉज दिस इज रिविजन फॉर योर एग्जामिनेशन। सो होप यू ऑल विल रीड द नोट्स एंड ऑल्सो प्रिपेयर योर सेल्फ टू राइट सर्टन क्वेश्चन। आई विल बी शेयरिंग द स्टडी मटीरियल एज वेल, वेयर सम क्वेश्चन आंसर्स ऑल्सो गिवन दैट यू कैन प्रैक्टिस इन दिस 2-3 डेज टू राइट हाउ मच टू राइट एंड वॉट टू राइट। बी टू द पॉइंट, बी कंसाइज, अंडरलाइन द कीवर्ड्स एंड दैट विल सी यू थ्रू। सो विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर टर्म 2 एग्जामिनेशन and see you back with the test series.